देर आर फोर मेन तरीका सलासिल एग्जिस्ट इन चाइना. द फर्स्ट इज कादरिया, द सेकेंड इज जहरिया, द थर्ड इज खुफिया एंड द फोर्थ इज कुबरविया. And the Jahriya and Qadriya traced back to Hazrat Shaykh Abdul Qadir Jilani rahimahullah ta'ala. And Khufiya traced back to Hazrat Bahauddin Naqshband rahimahullah ta'ala. You know who is Bahauddin Naqshband? Before 157 years, before his birth, one day Hazrat Abdul Qadir Jilani rahimahullah ta'ala turned his face to his village and said, after 157 years, my son will come from this village, from this side, and I am giving my fast to him before 157 years. Bahauddin Naqshband. And the fourth is Kubraviya. Kubraviya traced back to Najmuddin Kubra rahimahullah ta'ala. You will find the four Salasil in China. Hazrat Abdul Qadir Jilani rahimahullah ta'ala propagated Islam by his disciples, Asia, Hindustan, China, everywhere. So we are very lucky today. He's our player. We have amongst us his descendant, a Shaykh Sayyid Abdul Qadir, Shaykh Sayyid Turabul Haq, Madrasila wal Ali. He's a big scholar and also author. Many books written by him. He was not only a spiritual, he's also a political leader. One time he was a member of Qaumi Assembly in Pakistan. Many institutions is working under him. He propagated Islam in many countries, included China, Kenya, Tanzania, India, Baghdad, Canada, Paris, Middle East, even in Saudi Arabia. So, हमारी बड़ी खुशकिस्मती है वो हमारे अंदर मौजूद हैं. इंशाल्लाह हम उनसे कुछ मलफूजा समझेंगे. If you cannot understand Urdu, then looking at his face is also a sawab. So look at his face. We felt, especially in this trip, I felt that he has a power, a spiritual power, a lot of power, spiritual power. So, look at his face. He is descended of Imam Hassan. Shaykh Sayyid Abdul Qadir Jilani rahimahullah ta'ala, Sayyid and scholar, look at his face and hear. So now I call upon our renowned person, big scholar, chief of chiefs, spiritual and political leader and teacher of teachers. Welcome Sayyid Shaykh Turabul Haq Sahib Qadri. Nara-e Takbir, Nara-e Risalat, Sayyid Shaykh Turabul Haq Sahib Qadri. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعظيم الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاةً وسلاماً عليك يا سيدي يا رسول الله. مخدو محترم فاضل نوجوان حضرت اللہ مولانا مختار احمد صاحب نعیمی دامت برکاتہ لالی حضرت مولانا حافظ قاری محمد مدثر صاحب قبلہ لائے جسد احترام حاضرین مجلس خواتین والا آپ کے علم ہے کہ بہت مختصر وقت میری خواہش یہ تھی کہ حضرت مولانا جب تقریر فرما رہے تھے اسی تسلسل کو برقرار رکھتے
हम सब उनकी तकरीर सुनते हैं। उन्हें ऐलान फरमा दिया, 10-12 मिनट में कोई मुकम्मल गुफ्तगू तो हो नहीं सकती, लेकिन कोई ना कोई पैगाम तो यकीनन दिया जा सकता। इरशाद बारी ताला हुआ, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह, ए ईमान वालों, अल्लाह तबारक व ताला के दरबार में तकवा इख्तियार करो, मुत्तकी परहेज़गार बन जाओ। तकवा के कई माना, मनहियात से बचना, हलाल को इख्तियार करना, हराम से इज्तनाब करना, नमाज, रोज़ा, हज व ज़कात, ये सब तकवे में आ जाता है। क़ुरान मजीद फुरक़ान हमीद में मुतअद्दिद आयात इस बात की मौजूद है कि जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने बार बार यह इरशाद फरमाया, ईमान वालों तकवा इख्तियार करो, साहिब तकवा बन जाओ। रोज़ों का भी इसलिए हुक्म दिया गया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, ईमान वालों हमने तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए, जैसा कि पिछली उम्मतों पर जो तुमसे पहले गुजरे उन पर भी हमने फ़र्ज़ किए, और ये इसलिए है कि लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। तो जगह जगह ये पैगाम दिया गया मुसलमानों, लेकिन आयत में खसूसियत के साथ इस बात का इजाफा किया गया कि रब्बे करीम ये जानता, बज़ाहिर हम अल्लाह तबारक व तआला से डरते, किसी बुराई करते का शायद इसलिए नहीं करते कि कोई देख रहा। नौजवान हमारे यहाँ कराची में किसी बुरी जगह इसलिए नहीं जाते, हो सकता हमारे वालिद का कोई दोस्त बैठा, कोई हमारा जानने वाला बैठा, इसलिए आदमी बुराई करते काम नहीं करता। पर आप जानते इन ममालिक में ये चीज़ इतनी उरूज पर है कि जिस हम्माम में सभी इसी तरीके से, तो आदमी खौफ नहीं खाता। इसमें एक बात ये बयान की गई कि ऐसा डरो अल्लाह तबारक व तआला से, हक्का तो कातिल, जैसा डरने का हक वैसा डरो। क्या मतलब हुआ इसका? अगर जल्बत में डरो तो खलबत में भी डरो, जाहिर में अगर डर रहे हो तो बातिन में भी डरो। यानी ऐसा मौका कि जिस पर कोई आपको देख नहीं रहा, आप गुनाह करने पर पूरी कुदरत रखते, गुनाह करने पर पूरी ताकत रखते हैं, और उसके बावजूद आप उसका इर्तिकाब ना करें, उस बुराई को ना करें, तो ये कहा जाएगा कि हक का तो कहते हैं, बाकी वैसा डरे आप जैसा डरने का हक। और इस मैंने बताया एक माना तकवे की। हजरत काब इब्ने अहबार, तहकीक ये है कि ये ताबई, बहुत हदीसों के रावी, बहुत इल्म फ़ज़ल के, बसा औकात तो बाद सहाबा कराम अली रिद्वान इनसे मसाइल पूछते। एक मरतब इनसे पूछा गया कि तकवे का माना क्या, तकवा किसे कहते हैं? अब देखिए मुख्तसर लफ्जों में उन्होंने तकवे की कितनी शानदार तारीफ की। उन्होंने फरमाया कि यूं समझो कि एक गली, दोनों तरफ कांटेदार दरख्त लगे हुए, तुम ढीले ढाले कपड़े पहने हुए जब उस गली से गुजरोगे तो कैसे गुजरोगे? पूछने वाले ने कहा, जब दोनों तरफ कांटेदार दरख्त है और ये खौफ है कि कहीं कपड़े हमारे उलझ गए तो कपड़े तार तार हो जाएंगे, तो हम क्या करेंगे? अपने आप को ऐसे कपड़ों से सिमेट लें, और सिमेटने के बाद पतले होकर उस गली से गुजरेंगे। फरमा मेरे अजीज, यही माना तकवे की। क्या मतलब हुआ? ये दुनियादार और दुनिया, ये दो तरफा कांटेदार झाड़ी, इसमें कई किस्म के कांटे, कई किस्म के खार, बदकारी के हैं, बुराई के हैं, रिश्वत के हैं, जाने काय काय के खार, इन तमाम खारदार दरख्तों से अपने दामन ईमान को बचा कर जो ले गया, समझ लो कि दुनिया से साथ खैरियत के गया। फरमाते ये माना, फरमाते तकवे के गर्ज है। बाजों ने कहा तकवे का माना यह है कि बुराइयों से बचा जाए, नेकियां जो हैं वो की जाए, और इबादत में जो मशक्क़त और मुसीबत हो उसको खंदा पेशानी से बर्दाश्त करना, ये तकवा है।